जो काम नहीं किया। 1-5 बोल रही हूँ, मुझे नंबर से नफरत है। ये तुम्हारी सेफ्टी के लिए। गाड़ी में बैठो यार, इसका तो खून बह रहा है। मुझे दिख रहा है। गाड़ी भगाओ। मैं इन सालों की कान मार दूंगा। वो गोली चला रहे हैं। चल चल चल। इसे हॉस्पिटल ले जाना होगा। सारा कैलकुलेशन बिगड़ गया। तुझे मरना है? ये तो आगे निकल जाएंगे, तुम जरा। हाँ चलते। हैंग ऑन। पकड़ के बैठो। सामने देख। वन यार, मैं तुझे थैंक यू बोलना चाहता हूँ। सच में इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता था मेरी लाइफ में। प्यार बाद में बांट ले। जल्दी करो। वो नन्स मुझे माफ कर देंगी। अबे देख कैसे। वो यार, इस बार तो मेरी कोई भी गलती नहीं थी। एक और इंसान को ठोका ना तो गाड़ी मैं चलाऊंगी, समझे गधे? ज्यादा ही आवाज आ रही है पीछे से। हाँ शाबाश, क्या कलर सिलेक्ट किया है। ज्यादा चमक रहा है। नहीं नहीं, इटालियन आर्किटेक्चर के साथ बिल्कुल मैच कर रहा है। तुझे कलर पसंद नहीं आया क्या? बेबी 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 बेबी।